आपने खर्राटों से खुद को या आसपास पड़ोस में या घर में परिवार में खर्राटों से परेशान होते हुए सभी को देखा होगा। खर्राटे आते हैं तो उसको नज़रअंदाज ना करें, उसका ट्रीटमेंट करें। आप उसके लिए पहले तो अपने मोटापा को कम करने की कोशिश करें, अनुलोम विलोम प्राणायाम, और आप अपने नाक में बादाम रोगन तेल या फिर देसी घी, गाय का देसी घी, उसको 2-2 बूंद नाक में डाल के सोएं। ठीक है, ये आपको बहुत फ़ायदा देगा खर्राटों के लिए।